नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम अगस्त्य हरितकी के बारे में चर्चा करेंगे। अगस्त्य हरितकी के सेवन से दमा, क्षय, खांसी, ज्वर, अर्श, बवासीर, अरुचि, पीनस तथा ग्रहिणी रोग का नाश होता है। यह अवलेह रसायन तथा बल वर्ण को देने वाला है। इस अवलेह में हर्रों की प्रधानता है। आयुर्वेद में हरितकी के गुणधर्म का वर्णन बहुत विस्तार से है। हर्रे का प्रधान कार्य शरीर से विजातीय द्रव्यों को बाहर निकालकर शरीर के प्रत्येक अंग की क्रियाशीलता को व्यवस्थित करना है। इन विजातीय तत्वों के बाहर निकल जाने के पश्चात जठराग्नि प्रबल हो जाती है तथा भूख लगने लगती है और बदहजमी तथा अपचन के कारण होने वाली संग्रहणी, अतिसार आदि रोग अच्छे हो जाते हैं। अगस्त्य हरितकी मृदु विरेचक है यानी दस्तावर है, इसलिए अर्श यानी बवासीर वालों को विशेष लाभ करती है। यह रसायन कामोद्दीपक और अवस्था स्थापक भी है। बद्धकोष्ठ वालों को गर्म जल के साथ सेवन करने से 1-2 दस्त साफ हो जाते हैं। अधिक दिनों तक इसके सेवन से किसी प्रकार की हानि नहीं होती है। हृदय और रक्तवाहिनी सिराओं की शिथिलता दूर करने के लिए इसका सेवन किया जाता है। रक्त विसरण क्रिया में सुधार होने से मस्तिष्क में रक्त अधिक पहुंचता है, जिससे मस्तिष्क में तरावट आ जाती है, नींद अच्छी आती है, वीर्य गाढ़ा हो जाता है और स्त्री संभोग में आह्लाद उत्पन्न होता है। शरीर की कांति में परिवर्तन होकर वजन बढ़ जाता है, परंतु कम से कम 2-3 माह सेवन करने पर ये लाभ होते हैं। कफघ्न होने के कारण दमा, खांसी, श्वास, यक्ष्मा आदि में बहुत उपकार करती है। अगस्त्य हरितकी बड़ी हर्रें, जौ, दशमूल, चित्रक, पीपलामूल, अपामार्ग, कपूर, खोंच के बीज, शंखपुष्पी, भारंगी, गजपीपल, खरेटी, पुष्कर मूल, बड़ी हर्रें, जौ, पिपली का चूर्ण आदि के मिश्रण से बनाया जाता है। अगस्त्य हरितकी प्रातःकाल एक हर्र भुनी हुई छोटी वाली के साथ और सायंकाल खाकर अवलेह 4 तोला चाट लें, यानी कि 50 ग्राम। इस चटनी को चाटने से अत्यंत लाभ होता है तथा ऊपर से गर्म जल या दूध पी लिया करें। अगस्त्य हरितकी बैद्यनाथ, डाबर, साधना आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नजदीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।